हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरबजीत सिंह और आप देख रहे हैं टेक केस के। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Realme C53 में आप रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग्स में चले आना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी साउंड एंड वाइब्रेशन की, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगी फ़ोन रिंगटोन सिम 1 सिम 2। तो आपको जिस भी सिम के लिए रिंगटोन सेट करनी है आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर सभी रिंगटोन्स शो हो जाएंगी। तो आपको जो भी रिंगटोन सेट करनी है आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको नीचे ओके पर क्लिक कर देना है। रिंगटोन सेट हो जाएगी। अगर आपको कस्टम रिंगटोन सेट करनी है तो आपको यहाँ पर ऐड रिंगटोन पर क्लिक करना है नीचे और इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है चूज़ म्यूज़िक। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो म्यूज़िक प्लेयर ओपन हो जाएगा, वहाँ से आप जो भी रिंगटोन सेट करना है कर सकते हैं।